हेलो दोस्तों। फाइनली देखो 80 जो है ना, कल परचेज़ किया, कल नाइट में। तो कल SBI का क्रेडिट कार्ड का ऑफ़र था OnePlus 80 और भी दूसरे मॉडल्स पे था। फ्लैट 3000 का था। तो 46 के समथिंग था, 49 एंड 999 का था ये। तो उसमें क्या है कि क्रेडिट कार्ड लगाने पे एक्चुअली क्या है, वो आपका 42,999 डिडक्ट ही हुआ और मान के चलो 43 का पड़ा, उससे ज़्यादा चार्ज नहीं लगा। तो ये रहा बॉक्स का ओवरव्यू। ठीक है, बॉक्स काफ़ी अच्छा बड़ा दिया है। तो आगे देखते हैं क्या है। एक्चुअली कल रात में ही जो है ना, वो वो दुकान वाले ने सारा कुछ जो है ना, वो सिम वगैरह और सारी चीज़ें वो पहले ही लगा दी थी। तो देखते हैं क्या है। ये इस तरीके से सिम लगी हुई है, वो मैंने अभी स्विच ऑफ करके दोबारा से उसको उसके अंदर रखा। तो ये मोबाइल दिया है एंड और क्या देखते हैं साथ में। ये सिम लगाने वाला वो है, क्या पिन है सिम स्लॉट खोलने के लिए। एंड रबड़ का एक सॉफ्ट रबड़ है, काफ़ी अच्छा कवर है, मार्केट से परचेज़ करने की ज़रूरत ही नहीं है, हार्ड रहते हैं। एक केबल है, काफ़ी लंबी वायर है, ठीक है। और मार्केट से परचेज़ दोबारा करेंगे शायद 1100-1200 रुपये का आएगा ख़राब होने पे। ये इसमें लगा हुआ था। और क्या दिया है साथ में, एक चार्जर है, हैवी चार्जर है। अच्छा, चार्जिंग स्पीड बहुत अच्छी है, कल नाइट में किया मैंने। तो इसमें C to C चार्जिंग दिया है। देख लेना, समझ लेना भाई क्या है। 5 एम्पियर का है, 2.5 एम्पियर का है ये, कि ठीक है, काफ़ी हैवी है तो ठीक है। अच्छा, 65 रैप चार्ज है तो ठीक है, ओवरऑल बढ़िया है। इसके अंदर देखे तो ऐसे कुछ है नहीं, है ओके। रेड केबल क्लब के लिए कार्ड है ये। अच्छा, इसमें लॉगिन करने पे, ज्वाइनिंग लेने पे 100 रुपये का कैशबैक वगैरह भी कुछ रहता है ऐसा। और जो ये आपका वन प्लस के जो कस्टमर केयर्स हैं, उनसे जो है वो थोड़ा ईजिली हो जाता है कांटेक्ट करना। कुछ स्टिकर्स दिए हैं इसके अंदर पे। बाकी ये सारी चीज़ें हैं तो ठीक है, इसको साइड करते हैं। फाइनली आते हैं फ़ोन पे। फ़ोन का देखें तो ये पॉलीथीन निकाल लेते हैं, जस्ट अ मिनट भाई। ये फ़ोन एक्चुअली ये ना लूनार सिल्वर है। इसके ऊपर जो है ना एक क्या बोलते हैं, रबर बैग करके कुछ फिल्म चढ़ती है, वो चढ़ाया उसने, लेमिनेशन कह लो एक तरीके का। तो ये मैं उखाड़ करके तो नहीं दिखाने वाला। 100 रुपये का लगाया है उसने। और कैमरे के ऊपर जो है ये एक देखो, एक कवर लगाया है, मतलब एक स्क्रीन गार्ड जैसा। अच्छा, उसने कहा कि इसके ऊपर नहीं लगवाना चाहिए, छेद में जो होल वाला हो ना, वो लेना चाहिए। एक्चुअली क्या है कि फ्लैश का रिफ्लेक्शन जो है वो आता है कैमरे पे। फिर तो कैमरे पे है इसका कवर, लेकिन फ्लैश के ऊपर जो है ना होल है। तो ओवरऑल हैंडी है, काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है। ठीक है, ठीक है यार, 43,000 पे किया तो फिर भी ठीक है। फाइनली क्या है, पुराना फ़ोन जो है ना हैंग हो रहा था। तो देखते हैं, ऑन करते हैं और लेते हैं इसका इस इंटरफेस कैसा है फ्रंट स्टार्ट होने पे। मार्केट से परचेज़ करोगे ना 50 रुपये का ये मिल जाएगा। एंड देन 100 रुपये का बैक कवर लगाता है।
120 का जो है ये दिया, क्या बोलते हैं, स्क्रीन गार्ड। या तो ये मैंने कल ही फिंगरप्रिंट वगैरह सारा कुछ रिस्टार्ट करने पे जो है पैटर्न नहीं करना पड़ेगा। तो ठीक है, ये फर्स्ट इंटरफेस है। अच्छा, अब जो है एक बार स्टार्ट होने के बाद अब ये ले लेगा। अच्छा, फिंगरप्रिंट सेंसर जो है काफ़ी अच्छा लगाया है, सेंसिटिविटी काफ़ी अच्छी है। तो ये चीज़ अच्छी है, टैप करके ये। तो ठीक है, ये रहा ओवरव्यू फ्रंट का, देखें ऐप का। तो ये सारी चीज़ें जो है काफ़ी स्मूथ है चलाने में ओवरऑल। तो जैसे देखें ये रहा 80 का भी है, ये फ्रंट पे कैमरा दिया है एंड ठीक है, देखें इसके सेटिंग में। तो ये रहा स्नैपड्रैगन 865, स्टोरेज 12 GB रैम है, 256 रोम है, कैमरा 48-16 52 मेगापिक्सल क्वाड कोर कैमरा है। स्क्रीन रेजोल्यूशन देखें तो फ्लड एमोलेड 6.55 डिस्प्ले है। तो ये एक ओवरव्यू है, बाकी फ़ोन अच्छा है, ठीक है, यूज कर सकते हो आप लोग, ओवरऑल बढ़िया है, हैंडी है। कैमरे क्वालिटी की बात करें तो ठीक ही है, बढ़िया। तो होप सो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर देना। चैनल का नाम है नवाज़ोपीडिया, और शेयर भी कर देना, और लाइक तो कर ही दोगे, सब्सक्राइब करोगे तो लाइक तो कर ही देना अगर इच्छा हो तो। ठीक है यार, ये अच्छा है, बढ़िया, परचेस करो, एंजॉय करो।